पूरी हिस्ट्री से जो फर्जंद है सच्चे भाई के बार गए मौला में अपना नजराना पेश करने के लिए तशरीफ लाए जनाब अली रिज़वी दुरूद भेजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद कलाम पेश करें एक नए फातिहा की तमाश है सैयद अली मोहम्मद रिज़वी सच्चे भाई एक नए सैयद जाबर हुसैन घर में आप बैठे हैं इस घर में अज़ादारी का सिलसिला साल 35 बरस जारी है और 9 सितंबर को हमारे यहाँ की जो सालाना मेरे से आज़ाद पाव थी तो मुसलसल 30 बरस सच्चे भाई ने हमारे घर में महाफाड़ी की है और उनके साथ साथ इस वक्त जो यादगार हस्तियाँ मौजूद हैं सच्चे भाई की यादगार अली रिज़वी की सूरत में मौजूद है वो ज़माना कि जब हम अपने शौर की मंजिलों पर कदम रख रहे थे तो हमने अपने घर में जो अज़ादारी देखी उसमें हर साल 3 अंजुमनें जो कराची की ऐसी अंजुमनें थी कि जिनको सुनना लोग बहुत पसंद करते थे उसमें अंजुमन ज़ुल्फ़क़ार हैदरी अंजुमन तबलीग़ इमामिया अंजुमन मोहम्मद तबीम और जैसे कि वसीम रिज़वी साहब तशरीफ़ फरमा है आप हुसैन रिज़वी साहब को अल्लाह सलामत रखे और तकलीफ अता फरमाए तो वो ज़माना और उसके बाद आज मुझे ऐसा महसूस हो रहा है अली रिज़वी जो बैठे हुए हैं यहाँ तो ऐसा लग रहा है कि वो तसलसल टूटा नहीं और आज भी सच्चे भाई हमारे उसी तरह चार इसे गुजर चुके सच्चे भाई उसे बातें उल्फत भी रही और मेरे पसंदीदा नौखान भी थे और मुझे ये एहसास भी रहा कि आखिरी दिनों में जब वो आखिरी साल पाकिस्तान आए हैं और उसके बाद 2 साल बाद उनका इंतकाल हो गया तो मैं और डॉक्टर बाकर के जो साहबजादे रही तो हमने सच्चे भाई के साथ नौहा खानी में मावन की है सिलसिले में एजाज मिला कि उनके साथ मुझे पढ़ा और सच्चे भाई के सुनते भी थे तो मैं 4 मिसरे चाहता हूँ सच्चे भाई की नज़र करूँ कि भी मैंने ये वो लेके दिल में मवद्दत की जो जिला पहुंचे सच्चे नाम है सच्चे सच्चे को जहन में रखिएगा वो लेके दिल में आरिफ रजा साहब फरमाए वो लेके दिल में मवद्दत की जो जिला पहुंचे तो साथ लेके वो नजराने बिला पहुंचे थी याद कूनु महज सादिकीन की आयत थी याद कूनु महज सादिकीन की आयत जहां में सच्चे भी सच्चों के पास माइक करी को जो खुशबू जो खुशबू फिजा के सीने में पहाड़ पर गुल नर जिस है इस महीने जो खुशबू फिजा के सीने बाहर पर गुल नर जिस है इस महीने एक और फूल खिला गुलशन मोहम्मद में
اور پہلو تراشا گیا نگینے میں اور پہلو تراشا گیا جھلک رہا ہے چلو سامنے کا میں اور پینے میں نصیب کہاں یہ شراب یہ مستی اسے نصیب کہاں یہ شراب یہ مستی جو لڑ کھڑا گیا ایمان کے پہلے ہی نصیب کہاں